मेरा नाम सुरेश भाई पटेल है और मैं अहमदाबाद से आता हूँ। और अहमदाबाद जॉब है हावड़ा में। और यहाँ के ट्रीटमेंट के लिए दोस्त ने सलाह दी थी कि यहाँ पे आ जाओ, जाओ निम्बा में और आपके ट्रीटमेंट कराओ, बहुत फर्क पड़ेगा। इसके बाद में मैं यहाँ पे आया हूँ, बहुत खुश हूँ। और यहाँ से 3 किलो वजन कम हो, ज़्यादा हो गया है। और मैं वजन के हिसाब से ही आया था और तबीयत भी बहुत अच्छी है अभी। मैंने अच्छा ही है। खाने में जो दिया है वो लुक में ट्रीटमेंट वो घर पे मैं फॉलो करूँगा, ऐसा मेरा ये है।